अस्सलाम वालेकुम भाई यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे और बहुत ही ज़्यादा मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे खुश रखें और सेहतमंद रखें। आज मैं एक और बहुत ही खूबसूरत जर्मनी के व्लॉग लेके आई हूँ। आप देखें खूबसूरत से पहाड़ और ये जंगल देखें जहाँ पे हम लोग रहते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत है। मैंने कहा कि जो जर्मनी नहीं आ सकते वो कम से कम मेरी वीडियोस देख लिया करें और इसी तरह इंजॉय किया करें। और आप लोगों के साथ और भी बहुत सारी बातें शेयर करेंगे। तब तक आप इंजॉय करते रहें और बारिश देखें और बादल देखें और ख़ूबसूरत बिल्डिंग्स देखें। और इसके अलावा मेरा बेटा मौसिफ आपको एक पोइम भी सुनाएगा। चलो बेटे सुनाओ पोइम। छुट्टी होने वाली है, बारिश आने वाली है, बारिश के नीचे केला, मामू जी का मेला, मेले में जाएंगे, गोले को सजाएंगे, गोले की टांग टूटी, डॉक्टर को बुलाया, डॉक्टर की बहन फटी, तालियां बजाई। चलो बजाओ तालियां। चलो जी, वेरी गुड, शाबाश, बहुत अच्छी बात है जी। ये मेरा बेटा है मौसिफ। मैं आपको बताऊंगी कि मौसिफ लिखते कैसे हैं और इसके स्पेलिंग कैसे होते हैं और इसको उर्दू में कैसे लिखते हैं, इंग्लिश में कैसे लिखते हैं और इसके मीनिंग्स क्या होते हैं। और अपने दूसरे बेटे शहमीर के भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। आज अभी आप इसी वीडियो को एंजॉय करें। और ये देखें बच्चों का पार्क है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। यहाँ पर मैं अपने बच्चों को लेके आती हूँ, वो इंजॉय करते हैं, खेलते रहते हैं। और देखें रश ज़रा नहीं लगा हुआ यहाँ पे, क्योंकि ये पाकिस्तान का पार्क नहीं है, ये जर्मनी का पार्क है। तो और आप लोग शेयर करें आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। अगर अच्छी लगती हैं तो इनको आगे भी शेयर कर दिया करें। और लाइक तो आपके मुझे मिलते रहते हैं, आपके मैसेजेस भी मुझे मिलते रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, मेरे व्लॉग्स बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। थैंक यू सो मच। इसी तरह अपने प्यार और मोहब्बत का इजहार करते रहें और मुझे मोटा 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 और मोटा करते रहें क्योंकि आपके जब इतने खूबसूरत मैसेजेस और आपकी इतनी खूबसूरत बातें मुझे मिलती हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि आप लोग इतना ज़्यादा प्यार और इतनी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। इसका बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आप लोग मेरी वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक किया करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और आप मेरी वीडियो को एंजॉय करें। आपसे काफ़ी ज़्यादा बातें हो गई हैं मेरा थोड़ा सा गला भी ख़राब शराब है। तो और ज़्यादा सारी मज़े वाली बातें लेके मैं इंशाल्लाह ताला आऊँगी और आपके साथ कुछ टिप्स भी शेयर करूँगी। टिप्स से याद आया कि एक टिप है कि मेरे बेटे मौसिफ को बहुत ज़्यादा हिचकी लगती थी और उसकी हिचकी बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होती थी। तो मैं आपके साथ वो टिप शेयर कर दूँगी, बता दूँगी कैसे करते हैं। लेकिन मैं ऐसे अभी वैसे ही आपको बता देती हूँ कि लौंग लेना है आपने। लौंग का जो फूल होता है, अब आपको मैं इस तरह दिखा भी नहीं सकती, सिर्फ बता रही हूँ कि लौंग का जो आगे वाला फूल होता है ना, वो आपने 4 ले लेने हैं, पीछे वाला इसका हिस्सा नहीं लेना। और उसको अच्छी तरह पीस लेना है। अगर छोटा बच्चा है तो 4 से 6 लौंग, जैसे कि मेरे बच्चे 5, 6, 7 साल के हैं, तो 4 से 6 लौंग लेके आपने उनके आगे वाला जो फूल का हिस्सा होता है उसको तोड़ना है, उसको पीस लेना है। और 1 टीस्पून शहद के अंदर उस पाउडर को डाल के ना आपने बच्चे को खिला देना। अब जैसे ही बच्चे को वो चटाएंगे ना उस शहद और लौंग का मिक्सचर, आप यकीन करें कि बच्चे की हिचकी ऐसे गायब हो जाएगी कि जैसे उसको कभी लगी ही नहीं हुई थी। क्योंकि मेरे बेटे को ये प्रॉब्लम थी और मैंने ये टिप यूज़ की और आप सोच नहीं सकते कि उसकी 3 दिन तक ना उसकी हिचकी नहीं ख़त्म होती थी। तो ये लौंग का जो आगे उसका फूल लगा होता है ना, मैं आपको टिप शेयर भी करूँगी। इस वक्त तो मेरे पास नहीं है, तो मैं आपको दिखाऊंगी कि आपने उसको कैसे करना है। तो आप ये ज़रूर कीजिएगा कि अगर छोटा बच्चा है 5, 6, 7 साल वाला तो 4 से 6 लौंग, और अगर उससे थोड़े से बड़े हैं यानी कि जैसे कि हम लोग होंगे तो 10 लौंग के आगे वाले फूल सिर्फ आपने लेने और उनको पीस के शहद में डाल के उसको चटा देना सिर्फ एक ही बार में, तो उसी टाइम ही हिचकी ख़त्म हो जाएगी। तो ये एक छोटी सी टिप थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है। इंशाल्लाह ताला और ज़्यादा अच्छी सी टिप्स और अशार के साथ मैं आपके पास तशरीफ़ लाऊंगी। और तब तक आप ये खूबसूरत सा वेदर इंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।